अगर रात में काली बिल्ली या काला सांप नजर आ जाए तो यह गलती कभी मत करना, नहीं तो आपकी जान भी जा सकती है। इसीलिए वीडियो को पूरा देखना और लाइक करके कमेंट में लिखो माशा अल्लाह। एक बार हजरत अली ने अपने दोस्तों से सवाल किया कि बताओ जिन्नात कैसे दिखते हैं, तो दोस्तों ने कहा कि हुजूर आप ही बता दीजिए। तो हजरत अली ने फरमाया कि जिन्नात किसी भी शक्ल में आ सकते हैं, जैसे कि काला कुत्ता, काली बिल्ली या काले सांप की शक्ल में, लेकिन उन जिन्नातों में ताकत सिर्फ उतनी ही होगी, क्योंकि जो जिस शक्ल में देखा जाएगा उसकी ताकत भी उतनी ही होगी। एक हदीस में नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नमाज पढ़ते वक्त तुम्हारे आगे से कोई काला कुत्ता या कोई और चीज गुजर जाए तो तुम्हारी नमाज टूट जाएगी। और अगर रात में आपको काली बिल्ली या काला सांप नजर आ जाए तो आयतुल कुर्सी पढ़ लिया करो, क्योंकि आयतुल कुर्सी की वजह से आपको कोई भी मखलूक नुकसान नहीं पहुंचाएगी।